अस्सलाम दोस्तों, ये मेरे पास ना एक रिंगनेक है, ये तकरीबन 20 डेज़ के करीब है। हाँ, इसको आज हैंड फीड कराते हैं, मैं दिखाता हूँ आपको। ये मैंने उठा लिया था हैंड फीड पे, ये तकरीबन 20 डेज़ के करीब है। आइज़ ओपन होने वाली हैं इसकी। इसको मैं दिन में ना मतलब 3 टाइम कराता हूँ फीड 5 cc। ये एक सिरलक मेरे पास, ये कटोरी है, और उसके बाद ये है 10 cc की सिरिंज। फीड बनाता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ।